नंबर 1, बिच्छू 6 दिन तक सांस रोक सकता है। नंबर 2, मधुमक्खी के 5 आंखें होती हैं। नंबर 3, धरती पर सिर्फ चींटियों का बोझ 1 बिलियन टन से ज़्यादा है। नंबर 4, शुतुरमुर्ग घोड़े से ज़्यादा तेज़ दौड़ सकते हैं और नर शुतुरमुर्ग शेर की तरह दौड़ सकते हैं। नंबर 5, चींटियाँ कभी नहीं सोती और इस जीव के पास फेफड़े नहीं होते। नंबर 6, मच्छर के 6 पैर 47 दांत होते हैं और ओ ब्लड ग्रुप वाले लोगों को मच्छर ज़्यादा काटते हैं। नंबर 7, छिपकली एक समय में या तो दौड़ सकती है या सांस ले सकती है, दोनों काम एक साथ कभी नहीं